हेलो फ्रेंड्स, परफेक्ट क्लिप रोल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है सिकंदर। आज हम बात करने वाले हैं LG 5 स्टार रेफ्रिजरेटर के बारे में, जो 5 स्टार रेटिंग वाला रेफ्रिजरेटर है, सिंगल डोर है, डायरेक्ट कूल रेफ्रिजरेटर है। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं कहना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, ये है LG का 190 लीटर रेफ्रिजरेटर। मॉडल नंबर है D201ASPY। कलर है स्कारलेट प्लूमेरिया। हैंडल टाइप से इसका एरियाना। चलो फ्रेंड्स, आगे की बात करते हैं। फ्रेंड्स, ये रेफ्रिजरेटर स्मार्ट इन्वर्टर कंप्रेसर के साथ में आ रहा है। इसकी वारंटी है 10 ईयर कंप्रेसर, 1 ईयर टेक्निकल, 5 स्टार रेटिंग दी गई है। और पावर कंजप्शन की बात करें तो पूरे साल भर का 131 यूनिट है, यानी एक महीने का आपको 100 रुपये का बिल भी नहीं आ रहा है। यानी पावर कंजप्शन की बात करें तो एक CFL बल्ब के जितना पावर कंजप्शन करता है ये। इसके कंप्रेसर की ड्यूरेबिलिटी भी काफ़ी अच्छी है। ये साइलेंटली वर्क करता है, नॉइस लेवल बहुत कम है। ये बिना स्टेबलाइजर के काम करता है, वर्क विदाउट स्टेबलाइजर। स्टेबलाइजर की अगर इसकी कैपेसिटी की बात करें तो 90 वोल्ट से लेकर 310 वोल्ट तक ये काम करेगा, जो अदर फ्रिज में नहीं मिलता है। इसके अगर दूसरे फीचर की बात करें तो इसमें स्मार्ट कनेक्ट का ऑप्शन दिया है। स्मार्ट कनेक्ट का मतलब होता है, अगर आपके यहाँ लाइट चली जाती है या पावर कट ऑफ हो जाता है तो आप इसे होम इन्वर्टर पे भी कनेक्ट कर सकते हो। ये पावर कंजप्शन की बात करें तो ये सिर्फ एक CFL जितना पावर कंज्यूम करेगा, आपके इन्वर्टर पे इजीली चलेगा और ज़्यादा पावर कंज्यूम भी नहीं करेगा। और इसमें सोलर स्मार्ट का फीचर भी दिया है। सोलर स्मार्ट मतलब अगर आपके पास सोलर पैनल है तो उससे कनेक्ट कर सकते हैं। ये इजीली आपके सोलर पैनल से इजीली वर्क करेगा और अच्छी खासी कूलिंग प्रोवाइड करेगा। चलो फ्रिज खोलते हैं। फ्रेंड्स, तो ये देखिए, ये है इसका फ्रीजर सेक्शन दिया है। ऊपर की तरफ फ्रीजर सेक्शन है। ये आपको खोल के दिखाते हैं। ये फ्रीजर सेक्शन है। राइट साइड में इसका टेम्परेचर गाइडलाइन दिया हुआ है। ये टेम्परेचर गाइडलाइन है। यहाँ से आप टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हो, कम करना है, ज़्यादा करना है, मिनिमाइज, मैक्सिमाइज, आपके सीज़न के हिसाब से, मानसून के हिसाब से, विंटर के हिसाब से। इसे आप हर एक सीज़न के हिसाब से टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हो। अलग अलग सीज़न के हिसाब से आपको टेम्परेचर कंट्रोल करना है। और ये बीच में जो ब्लू कलर का बटन दिया है उसे डिफ्रोस्टिंग करना है। फ्रीजर में चारों तरफ आइस फॉर्मिंग हो जाती है, यानी आइस जमने लगता है। तो हर हफ्ते में 2 बार बटन दबाना है, जिससे वो चारों तरफ जो आइस जम जाता है वो पिघल जाएगा। अगर एक बात और ध्यान रखनी है, कभी भी अगर इसमें आइस जमता है तो चाकू वाकू ना लगाए, नहीं तो कूलिंग कॉइल टूट सकती है, डैमेज हो सकता है। इसकी कूलिंग लाइन की बात करेंगे। देखिए, सबसे ज़्यादा कूलिंग लाइन दी गई है। इस कूलिंग लाइन का मतलब होता है फास्टेस्ट आइस मेकिंग। और ये LG का आइस ट्रे दिया हुआ है, जो पेटेंटेड टेक्नोलॉजी है, यानी इसका जो डिज़ाइन है पेटेंटेड डिज़ाइन है, जो किसी ब्रांड में नहीं मिलेगा। इस डिज़ाइन की मदद से सबसे फास्टेस्ट आइस मेकिंग होती है। और ये जो आइस ट्रे यूज़ किया है, ये प्लास्टिक का नहीं है, इसमें कुछ मेटल्स यूज़ किए गए हैं, जिसकी वजह से सबसे फास्टेस्ट आइस मेकिंग होती है। फ्रेंड्स, ये इसका चिलर ट्रे है। इसका चिलर ट्रे इतना बड़ा दिया है ताकि इसमें 1 लीटर की बोतल भी इजीली आप रख सकते हो, यानी अच्छा खासा चिलर ट्रे दिया है। अदर ब्रांड के कंपटीशन ब्रांड के कंपैरिजन में बहुत बड़ा चिलर ट्रे है। 1 लीटर की बोतल इसमें आराम से आएगी। नीचे की तरफ देखेंगे तो इसमें सेल्फ दिए गए हैं। इसका सेल्फ के में अगर बात करें तो टफन ग्लास यूज़ किया है। टफन ग्लास की कैपेसिटी इतनी है कि 175 kg भी रखेंगे तो भी ये ब्रेक नहीं होगा। एडजस्टेबल सेल्फ है, आपके ज़रूरत के हिसाब से आप जितना ऊपर नीचे करना है उसे एडजस्ट कर सकते हो, कस्टमाइज़ कर सकते हो उसको आप। ये देखेंगे तो वेजिटेबल बास्केट दिया है। वेजिटेबल की बास्केट की बात करें तो 12.6 लीटर का वेजिटेबल बास्केट दिया हुआ है। और इसके ऊपर दिया है ये मॉइस्चर क्रिस्पर ट्रे वेजिटेबल बास्केट के ऊपर। आपको दिखाता हूँ, एक मिनट। ये देखिए, ये क्रिस्पर ट्रे डिज़ाइन दिया है। क्रिस्पर, इसमें जो भी मॉइस्चर होता है ब्लॉक हो जाता है, जिसकी मदद से आपकी वेजिटेबल एंड फ्रूट लॉन्ग टर्म्स के लिए फ्रेश रहते हैं, वो ख़राब नहीं होते हैं, सिकुड़ते नहीं है, जल्दी सूख नहीं जाते हैं। यानी ओवरऑल देखेंगे तो ये काफ़ी अच्छा रेफ्रिजरेटर है, मार्केट में रनिंग मॉडल है। ये देखिए, नीचे की तरफ इसमें बास्केट दिया हुआ है, एक्स्ट्रा स्टोरेज दिया हुआ है, स्मार्ट स्टोरेज। इसमें आप ऑनियंस, बटेटो, जो आपकी नीड से, यानी आपको जो रखना है वो रख सकते। फ्रेंड्स, ये डोर साइड है, इसमें डोर का स्पेस दिया है। ये देखिए, ये बोतल रैक दिए गए 2, एक नीचे की तरफ, एक ऊपर की तरफ। ये मसाले रख दिया है, एडजस्टेबल है, निकाल सकते हो, इजी टू क्लीन कर सकते हो। क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। एक ट्रे दिया हुआ इसमें।
एक ट्रे है, एक नींबू जो रखना है आप रख सकते हो, 2 बोतल एक मिल रहे हैं। और इसमें दूसरी बात करें तो इसमें जो गैस्केट यूज़ किया है एंटी बैक्टीरियल गैस्केट है, ईज़िली निकाल के वॉश कर सकते हो आप, का जो उसकी काफ़ी अच्छी खासियत है। ओवरऑल बात करें तो फ्रेंड्स ये सबसे बेहतर रेफ्रिजरेटर है और इंडिया में सबसे ज़्यादा रनिंग मॉडल है और काफ़ी लोग हद तक इसे लोग सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं। एनर्जी सेविंग बहुत अच्छी हो जाती है, मुश्किल से आपका 50 रुपये का लाइट बिल भी नहीं आता इसमें। काफ़ी अच्छा एनर्जी सेविंग है, स्पेस भी बहुत अच्छा है, कस्टमाइज़ के ऑप्शन बहुत सारे हैं, दिखने में खूबसूरत दिखता है और इसका रिव्यू भी सबसे बेस्ट रिव्यू है। फ्रेंड्स मैं एक रिकमेंड करूँगा, अगर आप ये फ्री रेफ्रिजरेटर लेने के बारे में सोच रहे हैं तो फटाफट ले लीजिए। 1-2 कलर आते हैं, जो आपको कलर पसंद हो कलर के हिसाब से ले सकते हो। टेक्नोलॉजी खासियत सारे मॉडल में सेम है। फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना और मैं ये एक चीज़ और बोलना चाहूँगा, अगर आपको किसी भी अप्लाइंसेस या किसी भी रेफ्रिजरेटर, वॉशिंग मशीन या किसी भी प्रोडक्ट के बारे में जानना है तो कमेंट में बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगा।